नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर नगिंद्र यादव है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप लॉरीकिट्स जो एक पक्षी होता है, कि आप जो एक लॉरीकिट्स किसी ब्रीडर से लेने जा रहे हैं या उसका सिलेक्शन करने जा रहे हैं, कहीं आप गलती से कोई बीमार पक्षी तो नहीं ले आएंगे। मैं आपको एक बीमार पक्षी और स्वस्थ पक्षी लॉरीकिट्स में आप कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हो आपको बताऊंगा। जब भी आप कोई पक्षी लेने जाते हैं तो पक्षी हमेशा कोशिश क्या करता है, अपनी बीमारी को हमेशा छुपाने की कोशिश करता है। यानी वो हमेशा इस तरह से आपको दिखावा करेगा जिससे बीमारी नहीं है, लेकिन आप उसकी बिहेवियर या फिजिकल एक्टिविटीज के द्वारा आप उस पर नजर रख करके उसके बीमार होने का क्लियर आप उस पता लगा सकते हैं। यदि कोई बीमार पक्षी है तो आप उसको बिल्कुल भी सिलेक्ट नहीं कीजिए। आप लॉरीकिट्स को देखिए, जब भी आपका पक्षी हमेशा एक्टिव होगा तो लॉरीकिट्स क्या होता है, हमेशा परचीज पे एक दूसरी जगह पे घूमता फिरता रहता है, यानी एक जगह बिल्कुल शांत होकर नहीं बैठता। जबकि बीमार पक्षी होगा वो एक कोने में जाकर के इजिली सेटल हो जाएगा, बैठ जाएगा। तो इसलिए आप बीमार पक्षी को बिल्कुल सेलेक्ट मत कीजिए। जो आपका एक्टिव पक्षी है उसे ही आप अपने घर लाने की कोशिश कीजिए या उसी को चुनना प्रेफर कीजिए। यदि आपका पक्षी दोनों पैरों पे बराबर वजन नहीं दे पा रहा है, यानी एक पैर पे बारी बारी से वजन रखने की कोशिश कर रहा है, एक पैर ऊपर कर रहा है एक नीचे कर रहा है, तो आप मान के चलिए कि आपका जो लॉरीकिट पक्षी है उसकी हेल्थ या स्वास्थ्य जो है बिल्कुल ठीक नहीं है, उसमें कोई इंटरनल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो डिसबैलेंस हो जा रहा है। तो इस तरह के पक्षी को आप बिल्कुल भी सेलेक्ट नहीं। आपका लॉरीकिट पक्षी अपनी गर्दन को घुमा करके पंखों के नीचे घुमा करके बैठ गया कोने में, वो एक इंडिकेशन है कि आपका पक्षी जो है स्वस्थ नहीं है, हेल्दी नहीं है। इस तरह के पक्षी को भी आप जो है बिल्कुल सेलेक्ट ना करें। लॉरीकिट पक्षी जो है पक्षियों में सबसे ज्यादा अलर्टनेस के मामले माने जाते हैं। यदि आपका पक्षी सुस्त हो गया है, एक कोने में जाकर के बैठ गया है, तो इट मीन्स उसको कोई प्रॉब्लम है। तो इस तरह के पक्षी को भी आप सिलेक्शन के लिए अवॉइड कीजिए। यदि आपका पक्षी अचानक से खाना कम कर देता है या वाटर का इंटेक कम कर देता है, तो इस तरह के सिम्टम्स यदि आपको बर्ड्स देते हैं, ये भी जो है एक बीमार पक्षी का इंडिकेशन है, या आप अलर्ट हो जाइए इस तरह के सिम्टम्स यदि अपने बर्ड्स में कोई देखते हैं। लॉरीकिट्स होते हैं सबसे ज़्यादा एक्टिव माना जाता है। लॉरीकिट्स कभी भी दिन में रेस्ट नहीं करता है, सबसे ज़्यादा एक्टिव पक्षी माना जाता है। यदि आपका लॉरीकिट्स पक्षी जो है दिन में सोना शुरू कर देता है, इट मीन्स उसको कोई प्रॉब्लम है। आप उसको तुरंत उसके बिहेवियर को आइडेंटिफाई कीजिए, और इस तरह के यदि कोई सिम्टम्स है, दिन में 2 से 4 घंटे यदि सोना शुरू कर देता है, तो तुरंत अपने वेटरनरी डॉक्टर से संपर्क कीजिए। उसको जो है इलाज की आवश्यकता है। आप अपना एक रजिस्टर मेंटेन कीजिए जिसमें आप अपने सभी बर्ड्स का एक वेट रजिस्टर चार्ट मेंटेन कर सकते हो। यदि आपके लॉरीकिट पक्षी का 10% से ज़्यादा जो है उस महीने में वेट रिड्यूस हुआ है, तो ये एक आपके लिए अलार्मिंग इंडिकेशन है कि आपका पक्षी जो है किसी बीमारी से ग्रसित है। 10% से नीचे ही जैसे आपके पक्षी का वेट, बॉडी वेट नीचे जाता है, तो तुरंत आप अपने बर्ड्स को जो है किसी नियरेस्ट वेटरनरी डॉक्टर को दिखाइए। हो सकता है उसमें कोई इन्फेक्शन हो, और यदि आप टाइम पर आप उस इन्फेक्शन को आइडेंटिफाई कर सकते हो तो आप अपने पक्षी को जो है बचा सकते हैं। आपका पक्षी बैठा हुआ है लॉरीकिट्स और परचेज के ऊपर अपने टेल्स को बार बार ऊपर नीचे बॉबिंग कर रहा है। यदि बॉबिंग कर रहा है तो उस कंडीशंस में क्या होता है, पक्षी मुंह खोल करके जो जो से लंबे सांस लेता है। उस कंडीशंस में एक एग बाइंडिंग की प्रॉब्लम भी आपके पक्षी के साथ हो सकती है, या हो सकता है उसमें कोई रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो। इस तरह के पक्षी को भी आप अपने दूसरे पक्षियों से अलग करके तुरंत जो है आप उसे डॉक्टर के पास लीजिए और उसके ट्रीटमेंट का इंतजाम कीजिए। आप अपनी पक्षी की आंखों की चमक को देखिए। यदि हो सकता है आपके पक्षी की आंखें जो है डल डल हो गई हैं, उनकी जो शाइनिंग है वो कम हो गई है, पक्षी की आंखों से पानी बहुत ज़्यादा गिरना शुरू हो गया, उस कंडीशन में भी आप बर्ड्स को जो है सेपरेट करके जो है नियरेस्ट वेटरनरी डॉक्टर को आप तुरंत दिखाइए। आप अपने पक्षी का जो है रेगुलर हेल्थ चेकअप करते रहिए। हो सकता है यदि आपको अपने पक्षी की चोंच के अंदर कोई डिफॉर्मिटीज आती है, यानी चोंच के साइज में कोई आपको डिफॉर्मिटीज है, चोंच छोटी या बड़ी हो गई है, उस कंडीशंस में क्या होता है, आपका बर्ड्स जो है दाना उठाने में काफ़ी दिक्कत होती है, ये खाना प्रॉपर जो है बाइट नहीं कर पाता है। इस कंडीशन में जो है बर्ड्स रहता तो एक्टिव है, लेकिन धीरे धीरे खाना ना खाने की वजह से आपका पक्षी लगातार वीक होता है, कमज़ोर होता चला जाएगा। इस तरह के यदि कोई सिम्टम्स देखते हो तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क कीजिए। यदि बीक से रिलेटेड कोई डिफॉर्मिटी है, डॉक्टर कटर के द्वारा उसकी जो बीक की शेप है प्रॉपर दोनों को एक जैसा कर देगा, और आपका पक्षी जो पहले की तरह प्रॉपर खाना शुरू कर देगा। लॉरीकिट्स के जो कलर होते हैं काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं। यदि आप देखेंगे कि आपके जो लॉरीकिट्स के जो कलर है डे बाई डे डल होते जा रहे हैं, फेदर्स में यदि कलर डलनेस आती जा रही है, तो उसका भी कोई रीज़न है। हो सकता है कोई डाइट से रिलेटेड डेफिशिएंसी हो, या बॉडी में कोई पैरासाइट्स, एक्टोपैरासाइट्स भी हो सकते हैं, या बॉडी के अंदर वॉर्म्स भी हो सकते हैं, इंटरनल पैरासाइट्स भी हो सकते हैं। इस तरह के यदि कोई सिम्टम्स देखते हो तो उस कंडीशन में भी आप अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क कीजिए और अपने बर्ड्स का जो है इलाज करवाइए। आपको अपने बर्ड्स का हमेशा पूरे साल में एक बार चेकअप करवाना चाहिए। चेकअप में क्या है, बर्ड्स का जो है फिजिकल चेकअप हो सकता है, बर्ड्स की डाइट से रिलेटेड आप जो है गाइडेंस डॉक्टर से ले सकते हो,
बर्ड्स का आप एक्सरे करा सकते हैं, ब्लड काउंट करवा सकते हैं। ब्लड काउंट्स में क्या, उसके कंप्लीट ब्लड काउंट्स करवा सकते हैं, उसको हीमोग्लोबिन लेवल चेक कर सकते हैं। उसमें कोई लीवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, वो आप ब्लड की पिक्चर्स के द्वारा आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आज मैंने आपको बताया कि यदि आपने लॉरीकीट पक्षी पाला है तो आप उसके बीमार होने पर आप उसको कैसे आइडेंटिफाई कीजिए। यदि आपका लॉरीकीट से रिलेटेड कोई, उसकी डाइट से रिलेटेड या कोई हेल्थ से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।